तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो आपको इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर ले। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको फ़ोन के सेटिंग्स में आना है। सेटिंग में आने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर सबसे नीचे म्यूजिक गेम मीडिया का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको फुल कर देना है। इसको फुल कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना है। इसको करने के बाद आपको चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग, आपको ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको एक सेटिंग का नाम सर्च करना है, आपको मोनो ऑडियो सर्च कर देना है। यहाँ पर मोनो ऑडियो बगल में स्क्रीन पे देख सकते हैं कैसे लिखा जाता है। अब आपको मोनो ऑडियो का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद आपके फ़ोन में मोनो ऑडियो बंद होता है। यह सेटिंग आपके मोबाइल की आवाज़ को इन्हेंस करने के लिए दिया होता है, तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका साउंड काफ़ी इंक्रीज हो जाएगा। तो इसको करने के बाद आपको बैक आना। तीसरा सेटिंग, आपको अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको EMI वर्जन मिलेगा। इस पर 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। अब आपको बैक आना है। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको मिलेगा ऑप्शन डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपको इसमें नीचे आना। बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन का। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलेगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। यह आपके मोबाइल की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो इसको कर देंगे तो आपका Redmi Note 12 Pro 5G का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो चल मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर